तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप इन्फिनिक्स हॉट 12 प्ले की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। गाइज यदि आप इन्फिनिक्स हॉट 12 का प्ले मोबाइल यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है, तो मैं आपको इस वीडियो में 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यदि आप भी इन्फिनिक्स हॉट 12 प्ले मोबाइल यूज करते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइज अब आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब आपको देखना साउंड एंड वाइब्रेशन कहाँ है, तो अब आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसे आपको फुल कर देना है। यहाँ पर मीडिया रिंगटोन सभी को आपको फुल कर देना है। इससे आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है, तो इसे आपको डेफिनेटली कर देना है। तो फर्स्ट सेटिंग यहाँ पे डन हो जाएगा। तो आपको उसे करने के बाद अब आपको बैक आना। चलिए मैं आपको बताता दूसरा सेटिंग क्या करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे ऊपर सर्च करना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कैसे लिखा आता है। उसके बाद आपको नीचे स्लाइड करके आना है। तो चलिए नीचे आते हैं स्लाइड करके। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इससे आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेटिंग है गाइस। इसको करने के बाद आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपका आवाज़ स्लो आ रहा होगा, बस आपको इसको ऑन करना है, उसके बाद आपका तेज़ हो जाएगा। तो आपको सेकेंड सेटिंग भी कंप्लीट कर देना। तो गाइस आपको दूसरा सेटिंग करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्फिनिक्स हॉट 12 प्ले मोबाइल है। तो अब आपको तीसरा सेटिंग करना है। यहाँ पर आपको सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो कैसे लिखते हैं। अब आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर स्लाइड करके देख सकते हैं यहाँ पर मोनो ऑडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ऑडियो बैलेंस। इसे आपको ऑन कर देना। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है, तो इसे भी आपको डेफिनेटली कर देना है। तो ये सब सेटिंग आप कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत फास्ट हो जाएगा। गाइस यदि आप इन्फिनिक्स हॉट 12 प्ले को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, चाहे उसकी बैटरी बैकअप को बढ़ाना चाहते हैं, तो मैंने उन टॉपिक पर भी वीडियो बना, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो ऐसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी वीडियो के मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।